नमस्कार दोस्तों। बहुत से लोगों के कानों में ना सीटी सी बजती है और झनझनाहट सी की आवाज आती है। उसे झनझन और ये सीटी बजना है, इसे कम करने के लिए हम कुछ यौगिक क्रियाएं करेंगे। पहला अभ्यास है दोस्तों, हम अपने हाथों को लेंगे और अपनी फर्स्ट और मिडिल फिंगर को अपने कानों के ऐसे फर्स्ट फिंगर को कान के पीछे और बाकी आगे की तरफ लगाएंगे और ऐसे रब करेंगे। दोस्तों ये हमें कम से कम 20 टाइम हमें इस तरह रब करना है और हमारा ऐसे इस तरह एक कान की मसाज हो जाएगी। और दूसरा दोस्तों, हमें अपने कान को ऊपर से और नीचे से ऐसे इस तरह पकड़ना है और इन्हें आपस में मिलाना है। 1 2 3 4 5। तो दोस्तों ये छोटी छोटी सी ऐसी क्रियाएं हैं जो आपके कान की प्रॉब्लम को सोल्व कर देंगे। अगर आप मेरे चैनल पे जाके आप इसकी लॉन्ग वीडियो भी देख सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।